तो दोस्तों धूप हमें सिर्फ गर्मी लगती है, लेकिन कभी कभी यही धूप बेजुबान पक्षियों और जानवरों के लिए जानलेवा बन जाती है। तो मैंने इस पेड़ के नीचे एक पानी भरकर रख दिया है, कुछ दाना डाल दिया है। तो आप भी अपने घर के आसपास कोई पेड़ के नीचे आप पानी, छोटा सा बर्तन कोई लेके उसमें पानी भरकर रख सकते हैं। यकीन मानिए हमारी छोटी सी कोशिश किसी की प्यास ही नहीं, इन बेजुबान पक्षियों की जान भी बचा सकती है। तो इस मुहिम में हमारा साथ दीजिए और आप भी अपने आसपास पानी रखिए।